हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। हाउ आर यू ऑल? आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, टुडे आई वांट टू शो यू कि आफ्टर 18 इंचेस स्नो के बाद शिकागो की क्या हालत हुई है। शिकागो की 18 इंचेस स्नो पड़ी थी, जो आपको पता चल गया होगा कि स्टॉर्म आया था और काफ़ी अर्से बाद ये स्टॉर्म आया था। तो उस वक्त तो मैंने नहीं बनाई वीडियो स्टॉर्म की, तो मैंने कहा चले आप लोगों के साथ अब शेयर करती हूँ। 18 इंचेस जो स्नो पड़ी है उसके बाद ये हालत हुई है कि घरों के बाहर इतनी स्नो जम गई है। और ये अभी तक 6 ईयर्स से मैं यहाँ पर हूँ, तो मैंने अभी तक इतनी स्नो नहीं देखी जितनी स्नो यहाँ पर अब इस साल पड़ी है। इस साल बहुत ज़्यादा स्नो पड़ी है। मीन्स के इन 22 डेज़ के अंदर 36 इंचेस स्नो पड़ चुकी है। यू कांट इमेजिन कि 36 इंचेस स्नो ओनली 22 डेज़ के अंदर इतनी ज़्यादा स्नो पड़ गई है। ओह माय गॉड, अभी तक इतनी ज़्यादा नहीं पड़ी थी, लेकिन इस स्टॉर्म ने तो बहुत ही गंदा स्टॉर्म था। जो कि ये देखें, ये मैं दिखाती हूँ, पूरा पैर ही चला गया मेरा तो अंदर। हाँ, थोड़ी सर्दी कम थी तो मैंने कहा स्टॉर्म थम चुका है, सफाइयाँ हो चुकी हैं हर जगह की, और सब जो है ना सब ने अपना क्लीन कर लिया है। पार्किंग लॉट हम लोगों ने भी क्लीन कर लिया है। पार्किंग लॉट, रूफ़ पे इतनी ज़्यादा बर्फ़ नहीं है। थोड़ा टाइम सूरज निकला है, लेकिन फिर भी इसकी तपिश बिल्कुल भी नहीं है सूरज की। तो लेकिन फिर भी वेदर तो जो है वो थोड़ा नीचे आ गया है। जो -24-30 पे चला गया था, अब वो आ गया है -10 पे। अच्छा जी, बैकयार्ड में मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। बैकयार्ड में पूरा भरा हुआ है बर्फ़ से। सीरियसली पूरा बैकयार्ड जो है ना, पिघले की तो पता नहीं क्या हालत होगी इसकी। ये देखिए जी, पूरा बैकयार्ड स्नो में ढका हुआ है। चारों तरफ सिर्फ आप लोगों को स्नो ही स्नो नज़र आ रही है। तो देखने में सीरियसली बहुत हसीन लग रहा होता है, लेकिन हमसे पूछें जो हम यहाँ पे रह रहे हैं कि बर्फ़ में निकलना कितना मुश्किल हो जाता है। ये देखें, उनका ज़रा मैं भी थोड़ा अच्छा लग रहा है ना। हाँ, मैंने कहा चलो मैं भी थोड़ा सा बर्फ़ में थोड़ा इंजॉय कर लूँ। बस जी, तो ये है। तो जनाब ये है, रेयान साहब भी यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं थोड़ा स्नो के वेदर को। कि बच्चे जो है ना वो बहुत ज़्यादा दीवाने हो जाते हैं कि स्नो में जो है ना वो स्नो में खेलना है, ये करना है, वो करना है। इन्होंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैसी कर दिया रेयान साहब ने स्नो के अंदर। ऑलरेडी मैसी हुआ था, इन्होंने और मैसी कर दिया है। सो गाइस, ये चल रहा है शिकागो का वेदर। आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ गिव मी अ थम्स अप एंड फीडबैक इन अ कमेंट बॉक्स, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोस। एंड थैंक यू फॉर वाचिंग। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और यहाँ पे रेयान साहब भी खेलने में मसरूफ़ हैं स्नो से।